हरे भरे जंगल में एक सुंदर पेड़ पर एक तोता अपने परिवार के साथ रहता था। उसकी पत्नी तोती और उनके 3 प्यारे बच्चे। हर सुबह पूरा परिवार सूरज की किरणों के साथ गाना गाता। एक दिन तेज आंधी आई, घोंसला टूट गया। बच्चे डर से कांपने लगे। तोता और तोती ने अपने पंखों से उन्हें ढक लिया और सुबह होते होते फिर से टहनियों से नया घर बना लिया। जब सूरज निकला, बच्चे बोले, पापा हम फिर से गाएंगे। तोता मुस्कुराया और बोला, जब परिवार साथ हो तो हर तूफान छोटा लगता है। सीख, प्यार और साथ हो तो मुश्किलें भी गाने में बदल जाती हैं।